है गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो गाइस, जैसे कि आप मेरे कोई फ्रेंड का रिक्वेस्ट आया था जो स्निंजिंग चैलेंज करने के लिए, कुकिंग करते हुए या फिर होम क्लीनिंग का। तो कुकिंग करते हुए तो नहीं बना पाऊँगी, क्योंकि जहाँ कुकिंग करती हूँ वहाँ पर तो मोबाइल वीडियो बनाने का कोई जगह है नहीं, तो कुकिंग करते हुए नहीं बना पाऊँगी। तो इसीलिए मैंने सोचा है होम क्लीनिंग करते हुए स्निंजिंग का वीडियो देते हैं। और कोशिश करती हूँ होम क्लीनिंग करते करते स्निंजिंग आ जाए तो अच्छा है, अगर नहीं आए तो फिर से मैं कुछ ऐसा कोई चीज़ से ट्राई करूँगी जो स्निंजिंग हो सके। तो चलिए, वीडियो को देखते रहिए, एंजॉय कीजिए और आप सब ऐसे ही रिक्वेस्ट करते रहिए। मैं आप सबका रिक्वेस्ट पे वीडियो बनाते रहूँगी। ठीक है, तो चलिए देखते रहिए वीडियो। गाइस, तो जैसे कि आपका रिक्वेस्ट था होम क्लीनिंग करते हुए स्निंजिंग का, तो वो मैंने कर दिया है। और यह है वीडियो कैसा बना है वो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और आप सब जो रिक्वेस्ट करते हो प्लीज़ जल्दबाजी मत कीजिएगा, क्योंकि सबका रिक्वेस्ट बनेगा। और जो जिस वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ आते हैं उसी चैलेंज को मैं पहले करती हूँ। तो आप लोग जल्दबाजी मत कीजिएगा, सबका रिक्वेस्ट एक एक करके बनेगा। तो चलिए भाई, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।